presenting my solo show in Nehru Art Gallery, and it's been a pleasure to have my solo show over here. So I'll give a little detail about my show. My show theme is Atmabodh, which means a journey within. So over here in the exhibition, each and every painting has some connection to your soul, to your life, how you see your life. If you will see your life with a positive aspect, everything will be positive. Every painting shows that आज मेरे पीछे जो painting लगी है, this is Gautam Buddha sitting in Vajradhara mudra, which means when he sat in this mudra, he attained enlightenment. So basically, the force of enlightenment, once you go into that mode, your soul is free from any kind of boundage. There is no boundage. There is no positive, no negative. आपको किसी चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता है. The entire show is about that only. The journey you take within you, with you, for you. Good. I request you all to please come again with your friend and family and support and come and see the show. Thank you. मुझे आज बहुत खुशी हो रही है कि आज एक अच्छे आर्टिस्ट का एक अच्छा एग्जीबिशन जो गए 5 साल से घर में रह के पूरे के पूरी लगन लगा के वो काम कर रही है और जो पेंटिंग देखी पेंटिंग मैंने देखी हर पेंटिंग के पीछे कुछ ना कुछ सब्जेक्ट है आर्टिस्ट ने अपनी आत्मा जो है उसमें डाला है तो कलर जो डील डाले हैं बहुत ही सुंदर है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि ऐसी एक आर्टिस्ट भले नहीं नहीं हुए ध्यान रखो तो भी इसने जो जान लगाई है अपनी पूरी मेहनत लगाई है पूरा अपनी जिंदगी जो है इसके पीछे लगाई है दांव पे लगाई है आई एम श्योर शी इज गोइंग टू विन द शो मुझे कुछ इसमें कुछ ये नहीं लग रहा है अड़चन नहीं लग रही है आप जो करेगी अच्छा ही करेगी जो हार लगे तो सोना ही होगा बट इट टेक्स टाइम दैट्स समथिंग एल्स आई विल नॉट गिव द रॉन्ग प्रॉमिसेस आई विल नॉट टेल सम नॉनसेंस आई हैव सीन The artists, they have struggled for years together, but still, आपके पीछे आपके हस्बैंड खड़े हैं एक रॉक जैसे आई थिंक आपको आप अच्छा ही करेंगे आई विश यू ऑन द बिहाफ ऑफ एवरीबडी विशिंग यू ऑन द बिहाफ ऑफ द मुंबई आई टेल यू एज अ शरीफ ऑफ मुंबई बिकॉज आई एम द फर्स्ट सिटीजन ऑफ द मुंबई आई विश यू ऑल द बेस्ट एंड यू बी श्योर यू बी डूइंग वंडरफुली वेल थैंक यू वेरी मच बाय A beautiful journey of soul and life. I really appreciate the work of Shruti and wish her all the best for the exhibition which is displayed over here. I like two paintings particularly, one of the door which opens on the two faces of the door and the another one is the Nirankar. Mm-hmm. These are the two paintings which I loved the most amongst the collection. I wish her all the best. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you so much. I wish Shruti and Suraj the very best. I mean, what she said now about Atmabodh, the journey is always within. The positiveness you bring out and how you carry people along with you towards a positive life and how you inspire others. Life is about being grateful for whatever we have been blessed upon. Be magnanimous, be a kind-hearted soul, and be a compassionate. Carrying everybody along and making it a positive journey and inspiring people to hold a very major responsibility towards our planet. And we have been so blessed with so many privileges which we take for granted. So I would say that be grateful to life, be grateful to your parents, be grateful to your friends, to be grateful to all the blessings you've been blessed upon. And I think your paintings depicted very well, and I really wish you both the very best. I've seen Suraj's journey, and I'm very happy that he's traveled so far, and I'm glad to be his friend. Thank you. Her show is a wonderful show. She's done it from the heart, with passion and understanding of each painting. It's a very nice show. Thank you, ma'am.
क्या कहेंगे आज यहाँ पे मैडम की पेंटिंग लगी हुई है, आप आए हुए हैं, मैडम भी आए हुए हैं। श्रुति मैडम का शो देखने के लिए हम लोग शूट छोड़ गए जस्ट बिकॉज की इनकी पेंटिंग्स इतनी अपीलिंग है कि मन नहीं किया गया कि शो मिस किया जाए। और मेरे मन से जो बात निकली है कि इन्होंने जो पॉजिटिव मैसेज अप्रोच पेंटिंग के थ्रू दिया है, जो लाइफ को लेके है पेंटिंग के थ्रू, दैट इज इनक्रेडिबल। एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल नहीं हूँ आर्ट में, बट जैसा कि मैंने पेंटिंग्स को जब मैंने देखा तब आई रियलाइज्ड कि बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं। एक नॉर्मल इंसान भी इस पेंटिंग्स को समझ सकता है, प्लस जो पॉजिटिविटी श्रुति जी ने अपने पेंटिंग्स में डाली है, जो पैशन, मेहनत, सब कुछ आपको दिखता है। इट इज़ नॉट ईजी, सब आर्टिस्ट इतने मतलब ग्रेटफुल नहीं होते हैं। एंड आई एम रियली हैप्पी एंड आई एम विशिंग श्रुति ऑल द वेरी बेस्ट। मे यू अचीव हाइट्स, मे यू रीच एज मेनी थिंग्स एज पॉसिबल। थैंक यू सो मच। बेस्ट विशेस टू मैम एंड सूरज भाई। थैंक यू। थैंक यू सो मच। इन्होंने छोड़ी है, मेरी नहीं थी। आपका टाइम निकालने के लिए एंड देन गिविंग सच अ पॉजिटिव फीडबैक, इट्स ऑलवेज एन आर्टिस्ट इज ऑलवेज क्रेविंग फॉर अप्रिसिएशन। आप एक आर्टिस्ट हैं अपने तरह पे और हम एक आर्टिस्ट हैं, तो वो एक भावना जो कनेक्टेड है, इसीलिए शायद हम लोग यहाँ पे आए। बेस्ट विशेस। थैंक यू भवन जी। थैंक यू भवन जी। थैंक यू। थैंक यू। सर, मेरा नाम रामजी शर्मा है और बड़ा खूबसूरत एक माहौल बना हुआ है। और थैंक यू श्रुति। थैंक यू सर। और थैंक यू, थैंक यू सूरज, जो आपने मुझे इस लायक समझा कि भाई आप आएँ। तो मैंने सोचा भाई ये कलाकार कलाकार की मदद करनी चाहिए। तो देखिए क्या होता है, आर्ट एक जर्नी है, ऐसा नहीं है कि एक दिन में सब कुछ होता है। तो आप जितनी जर्नी करेंगी उतना सुंदर आपका निखार आएगा जीवन में। तो मेरी शुभकामना है श्रुति, आप मेहनत करो। थैंक यू सर। और ये नहीं सोचना कि क्या होगा, यह एक प्रार्थना है, पेंटिंग एक प्रार्थना है। वो प्रार्थना कब कबूल हो जाएगी ये आप नहीं जानती, लेकिन आपको वो साधना करती रहनी चाहिए। और जिस तरह आप ईश्वर पे आस्था रखती हैं, उसी तरह अपने पेंटिंग, अपनी मेहनत, अपने कर्मों पर आप विश्वास रखें, सफलता ज़रूर मिलती है। लेकिन कर्मों से आप बेईमानी नहीं करना। तो मेरे हिसाब से आप ईमानदारी हर जगह करें जी, और कभी होप अपना नहीं खोना। तो मेरे हिसाब से आपने बड़ी मेहनत किया है और आप ऐसे करते जाएं, और मेरी शुभकामना है। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। ऑल द बेस्ट। थैंक यू। थैंक यू। बस समय आ रहा है, जल्दी आ रहा है। बुलाऊंगा आपको, बुलाऊंगा श्रुति को भी बुलाऊंगा, सबको बुलाऊंगा। मैं आपके सामने इनसे मैं पहली बार मिली हूँ, मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा। और इनसे आज मिलने के बाद पता चला हम पड़ोसी भी हैं, तो जितने हम दूर थे मिलने से पहले उतने करीब आ गए। मिलके बहुत, ही इज़ फ्रॉम गोरखपुर, आई एम फ्रॉम बनारस, तो हम तरह हर तरह से पड़ोसी हैं। तो इनसे मिलके बहुत अच्छा लगा। और जितने सीनियर आर्टिस्ट मिलते हैं उन सब से मुझे इंस्पिरेशन मिलती है, और आप बहुत मज़े ले रहे हैं। थैंक यू सर। विशिंग यू अ वेरी गुड लक। इनकी पेंटिंग्स मैंने ऑब्जर्व की, इनमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी और स्पिरिचुअलिज्म है, तो ये जहाँ भी जाएंगी वो गुड लक देंगी। सो विशिंग यू गुड लक। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस। थैंक यू। श्रुति जी मेरे काफ़ी करीब मित्र हैं और इनके काम मैं ताज में देखे थे, उसके बाद में उनको मैं ही सजेस्ट किया था कि शो करें तो सोलो कीजिए। और आपका काम जो है, आपका शैली अच्छा है और लगता नहीं कि कोई जेन्युइनली कोई लेडीज़ ने काम किया, ऐसा लगता है ये जेंट्स का काम है। बहुत स्ट्रोक जो है ना बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे अच्छा लगता है इनका काम को, मैं दीवाना हूँ। तो मैंने बोला कि इनको शो कीजिए सोलो, तो ये शो आज सक्सेस होना चाहिए, क्योंकि इनका हर एक काम अलग अलग शैली में बना हुआ है। बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सर। हराने के लिए थैंक यू। तो मेरा थॉट कहाँ से आया, सो बेसिकली आई एम नॉट ए स्पिरिचुअल पर्सन, बट मुझे लगता है कहीं मेरे सबकॉन्शियस माइंड में वो स्पिरिचुअलिटी है जो मैं अपने कैनवस पे उतारती हूँ। मैं बिलोंग करती हूँ, मेरे फादर बनारस से बिलोंग करते हैं, तो ये जो आरती के सीन्स हैं ये मेरे लाइव वहाँ जाके खुद के कैप्चर किए हुए हैं, खुद के कैमरा से कैप्चर किए हैं, और फिर मैंने इनको पेंटिंग के अंदर कन्वर्ट किया है। श्रुति जी ने बुद्धिज्म सब्जेक्ट्स को बहुत अच्छे से दर्शाया है और बहुत वाइब्रेशन बहुत अच्छे दे रहे हैं पेंटिंग्स।
और उनके लिए मेरी बहुत शुभकामनाएं। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच, थैंक यू सर। Shruti is truly exceptional. Her work is amazing, out of the world. We appreciate her day and night. That's all we can do, but it's worth visiting. I think everybody should once come and visit the exhibition for sure. Yeah, and I think मुझे लग रहा है मैं भी इस journey की part हूँ. Since COVID, she's been struggling to put up a show, and I'm really happy from the bottom of my heart to see her excel like thank this. Thank you so much. Yeah. Great thank work, so much. Needless to say, very inspiring. All the best. Yeah, very, very positive vibes from each and every painting. So all the best to Shruti. Thank you. And yeah. Vishal, जो इसका backbone है, yeah. उसके लिए तो क्या कह रहे हैं? सबने देखा होगा विशाल का effort. Please Vishal, आप हमें join कर सकते हैं. विशाल किसी बनता है? Yeah, विशाल का speech actually बिल्कुल बनता है. Silent hero of the movie. Yeah, he is the silent hero. Yeah. तारीफ मेरी क्यों हो रही है ये तो मुझे पता नहीं, बट मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि मैंने श्रुति को हर पेंटिंग पे काम करते देखा है, और जब वो हर पेंटिंग में काम करती है तो वो उसमें खो जाती है, और उसके हर पेंटिंग उसके लिए एक मेडिटेशन की तरह है. मैं उसके पेंटिंग के अंदर में कुछ कुछ कमी निकालता रहता हूँ और वो उसको करेक्ट करती रहती है. तो ऐसा नहीं कि मैं इसमें उसका कोई लाइमलाइट लेना चाह रहा हूँ, बट ये है कि शी इज ओपन टू आइडियाज़. उसके अपने थॉट हैं, बट शी इज़ वेलकमिंग फॉर आइडियाज़, एंड इसीलिए आपको इतनी वैरायटी दिखेगी यहाँ पर, क्योंकि शी कीप्स ऑन जहाँ भी जाती है वहाँ से कुछ एब्जॉर्ब करती है और उसको फिर अपने कैनवस पे उतारती है. ये तीन देवियाँ हैं और हमारी हमारी गुरु श्रुति जी हैं. देखिए मैं ज्यादा कुछ बोल नहीं सकता, क्योंकि देवी के प्रकोप से भी डर लगता है. बहुत ज्यादा बोल दिया यार, एक सेकंड में इसको नमन करके बस आशीर्वाद लेता रहूं. थैंक यू, थैंक यू. मैं ये कहना चाहूँगा कि ये सबने काफ़ी अच्छी बातें बोली कि पेंटिंग में सारी पॉजिटिवनेस है, ये है, पर ये जो बनी है, ये बनने में जो टाइम लगा है वो कम से कम उनकी 3 साल की मेहनत है. तो ये जब मेरे पास आए थे पेंटिंग के ये सारी डिटेल लेके, तो मैंने ये पेंटिंग देखी और देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये 3 साल की मेहनत है, और जो भी देखेंगे वो 1 सेकेंड में देख के उनके बारे में प्रिस्क्रिप्शन बनाएंगे कि पॉजिटिवनेस है बस, पर ये उनकी मेहनत कितनी है वो भी देखने की ज़रूरत है हमें. तो ये मैंने बहुत अच्छी तरह से उनको निहारा है, और मुझे ऐसा लगता है कि ये फ्यूचर के लिए बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं. देखिए ये जो मेरा जो सपोर्ट है उनको, जैसे मेरी गैलरी है जय सार गैलरी, आपको पता है, तो वो जय सार गैलरी उनको सपोर्ट इसीलिए कर रही है क्योंकि काम अच्छा है सबसे पहले, और ये आगे हमारा जो है प्रोग्राम इसके बाद हमारा सोलो शो रहेगा दुबई में, जो हमने उनसे बात कर ली है, जो अगले 2-3 महीने में हम लोग प्लान कर लेंगे कब हमारा शो हो रहा है, और आगे हम लोग और करते रहेंगे. जितने भी ग्रुप्स होंगे मेरे खुद के उसमें भी वो हमारे साथ सपोर्ट में रहेगी, और मैं चाहूँगा कि कोई भी आर्टिस्ट हो, श्रुति की बात नहीं करूँगी पर मैं सबकी बात करता हूँ, कि कोई भी आर्टिस्ट हो उसको सपोर्ट करना मेरा काम है और मैं करते रहूँगा एज अ गैलरी ओनर. देखिए अभी तक मैं ऐसे गिन के तो नहीं बता सकता, पर लगभग मेरे पास लगभग 1000 के ऊपर आर्टिस्ट हैं जो मेरे साथ जुड़े हुए, और ये लास्ट 2 साल जो कोरोना की वजह से आपको पता है कि सारा चीज़ बैठा हुआ था, हम लोग ऑनलाइन खेल रहे थे, पर अब हम लोग ऑफलाइन में आए हैं, अब हम लोग लाइव आए हैं, और हम दिखाना चाहते हैं कि हम लोग की जो ये गैलरी जो बन रही है, जो बायर्स हैं उनको मैं बोलना चाहूँगा कि आए पेंटिंग को देखे, अप्रिसिएट करें और ख़रीदें, और आर्टिस्ट को भी अप्रिसिएट करें.